हेयर ब्रेकेज को कंट्रोल कैसे करें? सिंपल है। नंबर 1, हम बालों को करेंगे ब्रश जेंटली, याद रखना बहुत जेंटली। नंबर 2, प्री कंडीशनिंग मस्ट है। नंबर 3, हम लोग यूज करेंगे सीरम बालों को डिटेंगल करने के लिए, और हम लोग बाल कटाएंगे कम से कम 8 से लेके 10 हफ्ते में, और हेयर स्पा वंस अ मंथ। अगर आप इसको करेंगे ना फॉलो, आपका जो है ब्रेकेज है ना सच्ची में कंट्रोल में आ जाएगा।